सो हेलो एंड वेलकम बैक गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। एंड मैं वापस आ गया हूँ एक और वीडियो के साथ में जो होने वाला है ग्लिच साउंड इफेक्ट पैक के बारे में। सो ये साउंड पैक मैं इसीलिए प्रोवाइड कर रहा हूँ क्योंकि मेरे पिछले वीडियो में मैंने आप लोग को बताया था कि आप लोग मेरे जैसा लोगो इंट्रो कैसे बना सकते हो, तो उसमें मैंने इस साउंड पैक का यूज़ किया हुआ है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है, आई बटन पे मैंने लिंक दे दिया है, आप लोग चेकआउट कर सकते हो। एंड गाइज, इस पैक में एक पासवर्ड रहने वाला है जो वीडियो में कहीं भी रैंडमली अपीयर होगा। सो मेक श्योर ये वीडियो आप लोग एंड तक देखें एंड पासवर्ड जरूर नोट डाउन कर ले। सो विदाउट एनी टाइम वेस्ट देख लेते हैं हमारा प्रीव्यू सारे साउंड पैक का। एंड दैट्स इट गाइस, इतना ही था इस वीडियो के लिए। होप आप लोग को ये साउंड पैक अच्छा लगा होगा। एंड अगर आप नए हो चैनल पे, अगर इस वीडियो ने या इस साउंड पैक ने आपको हेल्प किया है, सब्सक्राइब करना मत भूलना। एंड ऑल्सो लाइक, शेयर एंड कमेंट जरूर कर देना। सो इस वीडियो के लिए बस इतना ही, मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में।